हेलो फ्रेंड्स, इट्स मी एंड वेलकम टू मोस्ट जायका। तो आज मैं आप लोगों के साथ दो स्नैक्स रेसिपी शेयर कर रही हूँ क्योंकि वेदर बहुत ही मानसून है और बारिश भी गिर रहा है, पूरा हवा चल रहा है। तो इस वेदर में गरम गरम चाय के साथ थोड़ा स्नैक्स तो बनता ही है। तो चलिए, मूड किया स्नैक्स बनाने का, तो चलिए स्नैक्स की नाम बोल देती हूँ। मैं एक बना रही हूँ मैं चिकन 65 और दूसरी बना रही हूँ मैं चिकन कबाब। तो एंजॉय कीजिए मेरे रेसिपी को। तो चलिए एक झलक देख लेते हैं रेसिपी की। इधर मेरे सारे इंग्रेडिएंट्स रेडी है, तो चलिए। तो ये है मेरे आज का रेसिपी एंड इंग्रेडिएंट्स, स्नैक्स की रेसिपी है ये। तो इसके साथ मैंने ले लिया है चिकन 65 की पीसेस एंड कबाब की पीसेस, और साथ है मसाला इंग्रेडिएंट्स। तो इधर मैंने ले लिया है ऑनियन, कोरिएंडर एंड मिंट पेस्ट, तो सोया सॉस और गार्लिक एंड स्वीट सॉस, कर्ड, पीस किया हुआ चॉप किया हुआ गार्लिक एंड जिंजर, जिंजर पेस्ट, गार्लिक पेस्ट, चिली पेस्ट, इधर है कॉर्नफ्लावर एंड व्हीट फ्लावर, सोया सॉस, और इधर सारे मसाला है इधर जैसे सॉल्ट, कोरिएंडर, उसके बाद है क्यूमिन, टर्मरिक, कबाब पाउडर, ब्लैक पेपर और चिकन मसाला, और इधर ले लिया है मैंने गरम मसाला। तो हो गया मेरा आज का, और इसके सब मैं यूज़ करूँगी, और मैं यूज़ कर रही हूँ रिफाइंड ऑयल। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अभी मैं चिकन 65, मेरा ऑयल पूरा गर्म हो चुका है, रिफाइंड ऑयल मैंने डाला है। तो अभी मैं दे रही हूँ। अभी ये हो रहा है, अभी थोड़ा होने के नीचे के साइड होने के बाद मैं इसको पलट दूंगी। तो मेरा नेट भी पूरा गर्म हो गया है। तो अभी मैं कबाब जो स्टिक में लगा के रखी हूँ, ये वाला एक एक करके दे रही हूँ। इसका फ्लेम थोड़ा कम कर रही हूँ। स्टिक में मैंने लगा लिया था, तो अभी एक ही साथ दे दूँ। थोड़ा थोड़ा टाइम के बाद मुझे इसको चेक करके रहना पड़ेगा। तो ये मेरा दो साइड में दो चल रहा है, इधर 65 चल रहा है, पूरा उबाल उठ रहा है, और इधर भी ये वाला हो रहा है, तो दोनों एक साथ। मैंने बटर डाल दिया है इसमें। जिंजर गार्लिक, और थोड़ा सा ब्राउन कलर में आएगा। सबका अलग अलग तरीका होता है, तो मेरा भी थोड़ा सा अलग है। ये देने से और भी टेस्ट ज्यादा लगता है। थोड़ा सा फ्राई होने के बाद मैं चिकन डालूंगी और उसके बाद जो है वो डालूंगी।
ब्राउन कलर में आ चुका है। अभी मैं डालूंगी इधर फेंटे हुआ चिकन। तो अभी मैं डालूंगी टोमेटो सॉस, जो कि ये चिकन 65 है। थोड़ा सा खट्टा खट्टा और थोड़ा मीठा था है। सोया सॉस, ब्लैक पेपर, अभी थोड़ा सा डालूंगी ब्लैक सॉल्ट, इसको अच्छे से भून लेंगे। अभी मैं डालूंगी थोड़ा सा कोरिएंडर एंड मिंट लीफ। स्प्रिंग ऑनियन मैंने डाला नहीं है। और डालूंगी व्हाइट सेसम। हो गया मेरा चिकन 65। अभी ये सर्व करने के लिए पूरा तैयार है। मेरा चिकन 65 और चिकन कबाब रेडी है, साथ में गर्मा गर्म स्पेशल चाय। होप यू लाइक इट गाइस। सब्सक्राइब माय चैनल।